साक्षी, अरे दीदी आप, ये सब क्या हो रहा है? उठ। ये वीरेंद्र तुम पर हाथ उठाता है? ये सब कब से चल रहा है? बताओ मुझे, चुप क्यों खड़ी हो? दीदी पहले तो ये सिर्फ गुस्सा करते थे, पर अब तो ये शराब पीकर मुझे रोज मारते भी हैं। मेरी हर छोटी छोटी बात पर नाराज हो जाते हैं और मुझे पीटने लग जाते हैं। और ये सब आपके पीठ पीछे से होता है। आपके सामने तो शरीफ बनते और आपके पीछे जाते मेरे को बहुत मारते। तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया ये सब? दी मुझे लगा कि वो सुधर जाएंगे। वो पहले बिल्कुल भी ऐसे नहीं थे। पहले वो मुझसे बहुत प्यार करते थे, पता नहीं अब उन्हें क्या हो गया। साक्षी, अगर तुम ये रोज सहोगी तो तुम्हें आदत हो जाएगी पिटने की और उसे मारने की। तो चिंता मत कर, मैं आ गई हूँ ना, अब मैं उसे लाइन पे लेके आती हूँ। उसकी हिम्मत कैसी है मेरी बहन पे हाथ उठाने की? साक्षी कितना टाइम लगेगा यार? इतना टाइम लगता है खाना लाने में? लेकिन लास्ट में जो होता है उसको देखने से पहले बेटा तेरी माँ मर जाएगी अगर तूने इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, और जाते जाते कमेंट में जय दुर्गा माँ लिख जाना, या मेरा श्राप है तुझे। दी मैं हमारे रिश्ते को एक आखिरी मौका देना चाहती हूँ। अगर इन्होंने दोबारा ऐसा कुछ किया तो इनको माफी नहीं, सजा मिलेगी। अगर साक्षी नहीं होती ना तो आज तो मैं तुम्हें घर से बाहर निकाल ही देती। साक्षी, तुम सच में बहुत अच्छी हो। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि ऐसा सलूक मैं पूरी जिंदगी में तुमसे कभी नहीं करूंगा। और थैंक यू सो मच मुझे एक और मौका देने के लिए। दी आप जैसी बहन हर किसी को मिले, और जिस ससुराल में आप जैसी ननंद होगी वहाँ किसी भी लड़की को स्वर्ग से कम महसूस नहीं होगा।